तो चलिए शुरू करते हैं। जी ट्रैक्टर चलाना सिखा रहे हैं हमें। हाँ और भाई साहब ट्रैक्टर चलाना है, बोल दिया टायर हमारा देखो नीचे निकाल खराब। ये देखो टायरों पे देखना चाहिए। तो हमारी नजर ये तेल की निकाल दीजिए, पूरा टायर बचे, ये बर्तमान गाड़ी आता है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ये देखो मौसम बहुत अच्छा हो रहा है जी। मौसम तो खतर अच्छा, हमको सिखा दिया है। अच्छा, बहुत बड़ा यार तेल तो आपकी ये नजर देखो ये पड़ेगा। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।